पानी है अब समंदर का माहौल मुझे तारों में दिखाए आ जाए कभी। अबे ये खोल दरवाजा, दरवाजा खोल। अरे खतरनाक हैंड ब्रेक यार सही काम नहीं कर रहा। रुक जा। दिल्ली के घर के पास समंदर बना हुआ है और अपने जोरों में पानी चल रहा है। ये भाईजान ब्लॉक 12 है, ब्लॉक 12 में हालात आप देखें, समंदर का नज़ारा आपको फ्री में मिलेगा। ये लगता है सारे बंद टूट के इधर आ गए। ये हमारे दोस्त मोहसिन सोमरो हैं, इनके घर के मंदिर है। देखें ये जहाज चल रहा है। की तो हालत देखो। रानी भाई मैं पूछ रहा हूँ, डुबकी मारते हुए अंडा बोल।
सही से पीछे